दुनिया की 3 सबसे बड़ी मशीनें जिनको आपने हमेशा छोटे रूप में ही देखा होगा। इस लिस्ट में पहले नंबर पर है ग्रेनाइट कटिंग मशीन। जिस ग्राइंडर मशीन का इस्तेमाल आप घरों में लोहे और लकड़ी जैसी चीजों को काटने के लिए करते हो, आपके हाथ से भी छोटी होती है। लेकिन ग्रेनाइट कटिंग मशीन एक इंसान से 3 गुना बड़ी होती है, जिसके ब्लेड को भी हथौड़े से मार मार कर कसा जाता है। आखिर इतनी बड़ी मशीन से क्या काटा जाता है? तो दोस्तों, ये मार्बल की खदानों में बड़े बड़े पत्थरों को काटने का काम करती है। दूसरे नंबर पर बिग आर्म एक्सकवेटर मशीन। जहाँ नॉर्मल जेसीबी के हाथ छोटे होते हैं, वहीं इसकी लंबाई 15 मीटर से भी ज्यादा हो सकती है। इसकी मदद से समुद्र की गहराइयों से मिट्टी को निकाला जाता है। तीसरे नंबर पर इलेक्ट्रोलिफ्टिंग मशीन। आपने छोटे छोटे चुंबक से लोहे को चिपकते हुए तो देखा होगा, लेकिन ये इतना शक्तिशाली चुंबक होता है जिससे कई सारे सिलेंडर को भी एक साथ उठाया जा सकता है।